अस्सलाम वालेकुम डियर वाजिब यूट्यूब चैनल की तरफ से तमाम तलबा को खुश आमदीद कहते हैं। आज की हमारी वीडियो टाइपिंग के हवाले से बहुत इम्पॉर्टेंट होने वाली है। जो बच्चे टाइपिंग के लिहाज से परेशान थे वो आज परेशानी छोड़ दें, क्योंकि हम आपको ऐसे बेसिक रूल्स बताएंगे जिसमें विद इन मंथ आपकी टाइपिंग 40 और 45 मस्ट इंशाल्लाह हो जाएगी। तो सबसे पहले आपने काम क्या करना है, टाइपिंग मास्टर प्रो इंस्टॉल करना है। इंस्टॉल करने के बाद आप बेसिक लेसन पे जाएं। बेसिक लेसन को आप दिन में 4 घंटे टाइम दें, एक साथ बैठ के नहीं देना, पॉसिबल भी नहीं है कि आप 4 घंटे एक साथ बैठ के दें। आपने एक एक घंटा करके देनी है। जब आप 1 घंटा टाइपिंग कर रहे हो तो अदर एक्टिविटी या मोबाइल या म्यूज़िक आपके पास ना हो। आप टाइम दें, 1 घंटे बाद आप टाइमर लगा लें, 1 घंटा ख़त्म हो जाए तो आप अदर्स काम कर लें, फिर बाद में आप आ जाएँ। ऐसे सुबह, दोपहर, शाम और नाइट आप आराम से 1-1 घंटा आप टाइम करके टाइपिंग को दे सकते हैं। बहुत से स्टूडेंट थे जो इसी डियर वाजिद प्लेटफॉर्म पे आए और उन्होंने अपना इशू बताया कि सर हम नहीं कर सकते, टाइपिंग नहीं है, ये वो हमसे होती नहीं है। तो हमारी गाइडेंस और हमारी रहनुमाई और हमारी मदद से आज वो बहुत अच्छी पोस्टों पे क्वालिफाइड कर चुके हैं और अल्हम्दुलिल्लाह से वो जॉब भी कर रहे हैं। हमारे ग्रुप्स बने हुए हैं, हम उनको डेली बेसिस पे पैराग्राफ देते हैं, उनको गाइड करते हैं, रूल्स बताते हैं और उनसे हम फिर रिटर्न इंफॉर्मेट लेते हैं कि आपका क्या है, क्या इशू है। जो बच्चों को इशू आ रहा होता है वो हमसे रब्ता करते हैं और फिर हम उनसे फिर उनका जो इशू होता है वो क्लियर करते हैं। आप भी हमारा नीचे डिस्कशन में नंबर दिया हुआ है, आप हमें SMS करें या कॉल्स करें, हम आपकी ज़रूर हेल्प करेंगे। जी, इसके अलावा हम 1 पेपर MCQs की तैयारी करवाते हैं। हम बच्चों को नोट्स प्रोवाइड करते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह से हमारे नोट्स जो बने हुए हैं उनसे आज तक कभी कोई पेपर बाहर से नहीं आया, उन्हीं में से ही आता है। हमारे बहुत से स्टूडेंट्स जो हमारे साथ जुड़े हुए हैं, तैयारी करें, अल्हम्दुलिल्लाह से वो आज टेस्ट क्वालिफ़ाई करके, इंटरव्यू क्वालिफ़ाई करके अल्हम्दुलिल्लाह से वो जॉब कर रहे हैं। तो आप भी हमारा इस चैनल का हिस्सा बनना चाहते हैं तो नीचे हमारे नंबर लिखा हुआ है, आप वहाँ से रब्ता करें और हमारे साथ जुड़ जाएं। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो आप इसे लाइक और शेयर और सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफ़िज़।